तुम मुझे खोलते क्यों हो और बस घूरते रहते हो? मैं कोई खाने की विशिंग वेल नहीं हूँ। हर सेकंड जब तुम झिझकते हो मैं ठंडी हवा खो देता हूँ और ऊर्जा जलाता हूँ। आप मुझे हर बार मैक्स पर सेट करते हैं। मैं रोटी को भूरा करता हूँ, मैं उसे जलाता नहीं हूँ। जली हुई टोस्ट मेरी पहचान नहीं है। एक बूंद ही काफी है। तुम मुझे ऐसे निचोड़ते हो जैसे मैं तुम्हारा कर्जदार हूँ। ज्यादा साबुन का मतलब है ज्यादा धोना धान। ये तो विज्ञान है। चूक गए। फिर से। मैं सचमुच यही हूँ। ठीक से निशाना लगाओ, मैं कोई सुझाव नहीं हूँ। क्या आप आइस क्यूब्स, फ्रोजन फ्रूट और प्रोटीन पाउडर एक साथ डाल रहे हैं? मैं ब्लेंड करता हूँ, ग्लेशियरों से नहीं लड़ता। पहले पल्स करें, मेरी मोटर बचाएं।